बोटाद जिल्लामां करा साथे कमोસમી વરસાદી ઝાપટા પડ્યા. કરા પડતા રસ્તામાં બરફની ચાદર છવાઈ હોવા છતાં વિડિયો વાયરલ થયો. ગઠરાના ઢસા રોડ પરનો આ વિડિયો હોવાનું અનુમાન. કરા પડતા રવિ પાકને નુકસાનની ભીતિ. સુરેન્દ્રનગરના લખતરમાં ભારે પવન સાથે કમોસમી વરસાદી ઝાપટા પડ્યા. વરસાદી માહોલ જામતા શિયાળો પાકને ભારે નુકસાનની ભીતિ. ભારે પવનના પગલે અનેક ગામડાઓમાં વીજળી ગુલ થવાની સમસ્યા. રાજકોટના જેતપુરમાં કમોસમી વરસાદી માહોલ. મેવાસા હરિપર જાંબુડી સહિતના ગામોમાં કમોસમી વરસાદ થતા ખેડૂતોના શિયાળુ પાકને નુકસાનની ભીતિ. જેતપુર પંથકમાં લસણ ડુંગળી ધરાજીરું સહિતના પાકોને ભારે નુકસાન. અમરેલી જિલ્લાના ગીર વિસ્તારમાં કમોસમી વરસાદ વરસ્યો. ધારીના સુખપુર કાંગસા ગોવિંદપુર દલખાણિયામાં ભારે પવન અને કરા સાથે કમોસમી વરસાદ વરસ્યો. માવઠાને કારણે ખેડૂતોને ઉભા પાકને નુકસાન પહોંચ્યું. અમરેલીના લાઠી સહિત ગ્રામ્ય પંથકમાં વરસાદી માહોલ જામ્યો. અકાળા કેરાળા સહિતના વિસ્તારોમાં કમોસમી વરસાદી ઝાપટા પડ્યા તો લાઠી શહેરમાં ગાજવીજ અને પવન સાથે કમોસમી વરસાદની આફત. અમરેલીના ગ્રામ્ય વિસ્તારમાં ધોધમાર વરસાદ વરસ્યો. ભારે પવનના કારણે સ્થાનિક નદીમાં આવ્યું પૂર. કમોસમી વરસાદના કારણે કેરીના પાકને વ્યાપક પ્રમાણમાં નુકસાનની ભીતિ. અમરેલીના ધારીના ગીર ગોવિંદપુર સહિતના ગામડાઓમાં ગાજવીજ સાથે વરસાદ. સુરેન્દ્રનગરના લીંબડીમાં કરા સાથે કમોસમી વરસાદ વરસ્યો. ભારે પવન અને ગાજવીજ સાથે વરસાદી આફત. લીંબડી સહિત બલગામડા શિયાળી અંકવાડિયામાં વરસાદી ઝાપટા થતા ખેડૂતોમાં શિયાળુ પાકને નુકસાન. ગીર સોમનાથ જિલ્લાના વાતાવરણમાં પલટો જોવા મળ્યો. ગીર ગઢડાના બોરના ગામોમાં કમોસમી વરસાદ વરસ્યો. દુકડવા ચિલખા ખુબા સહિતના ગામમાં વરસાદ વરસ્યો હતો. માવઠાને કારણે કેસર કેરી ગૌ તલ સહિતના પાકને વ્યાપક નુકસાનની ભીતિ. વેરાવળના ગીર જંગલ નજીક આવેલા ગામડાઓમાં કમોસમી વરસાદ. ધોળકવા ચિખલ ખુબામાં વરસાદી માહોલ જામ્યો. કમોસમી વરસાદથી ખેડૂતોને નુકસાનની ભીતિ. રાજકોટના વિંછિયા સહિતના આસપાસના ગામોમાં કમોસમી વરસાદ. ભારે પવન અને ગાજવીજ સાથે વરસાદી માહોલ જામ્યો. કમોસમી વરસાદના કારણે ખેડૂતોના પાકને ભારે નુકસાન પહોંચ્યું. બોટાદના રણપુર શહેર તેમજ ગ્રામ્ય પંથકમાં કમોસમી વરસાદ. રણપુર સહિત અણિયાળી કસ્બાની કેરિયા ધારપીપળા સહિતના વિસ્તારોમાં કમોસમી વરસાદથી ખેડૂતોના ઉભા પાકને ભારે નુકસાન. બોટાદના ગઠડા અને બરવાળા પંથકમાં કમોસમી વરસાદી ઝાપટા. ભારે પવન અને ગાજવીજ સાથે કમોસમી વરસાદ વરસ્યો. કમોસમી વરસાદ થતા અનેક ખેડૂતોના શિયાળુ પાકને નુકસાનની ભીતિ. ડાંગ જિલ્લામાં પવન સાથે વરસાદ. ગાજવીજ અને વાવાઝોડા સાથે કમોસમી વરસાદ. સાપુતારામાં ભારે પવનના કારણે કાર્યક્રમનો મંડપ ઉડ્યો. બાગાયતી પાક ડુંગળી શાકભાજી સ્ટ્રોબેરીને નુકસાનની ચિંતા. ભાવનગર જિલ્લામાં કમોસમી વરસાદ. સિંહોના બોરડી ગામે ગતરાત્રિએ માવઠું. ભારે ગાજવીજ સાથે પવનના કારણે 15 જેટલા મકાનોને નુકસાન. મકાનના નળિયા અને પતરા ઉડ્યા. તાપીમાં રાત્રિ દરમિયાન કમોસમી વરસાદી ઝાપટા પડ્યા. વીજળીના કડાકા બડાકા સાથે કમોસમી વરસાદ. કેરી તુવેર જુવાર સહિતના પાકને નુકસાન. હવામાન વિભાગની કમોસમી વરસાદની આગાહી. રાજ્યમાં આગામી 4 દિવસ વરસાદી માહોલ રહેશે. સાબરકાંઠા બનાસકાંઠા રાજકોટ સુરેન્દ્રનગરમાં આગાહી. 17-18-19 માર્ચે રાજ્યમાં વરસાદી માહોલ રહેશે. 40 કિલોમીટરની ઝડપે પવન ફૂંકાશે. ગાજવીજ સાથે વરસાદની શક્યતા. દેશના અનેક રાજ્યોમાં કમોસમી વરસાદની હવામાન વિભાગે આગાહી વ્યક્ત કરી. તાલે તેલંગાણા ઝહીરાબાદ અને વિકારાબાદમાં કેટલાક વિસ્તારોમાં કમોસમી વરસાદ સાથે કરા પડ્યા. રાજ્યમાં પાછલા 24 કલાકોમાં કોરોનાના નવા 119 કેસ નોંધાયા. જેમાં અમદાવાદમાં 63 કેસ, જ્યારે રાજકોટ સુરતમાં 73 કેસ નોંધાયા. જ્યારે મહેસાણામાં 9 અને વડોદરામાં અમરેલીમાં 4-4 કેસ નોંધાયા. અમદાવાદમાં ફરી એકવાર કોરોનાના
भावनगर में H3N2 ना वधु बे केस नोंधाया। शरीजू में भयनो माहौल फैलायो, जेमांथी बे दर्दियों ने सारवार माटे खसेड़वामां आव्या। भावनगर में H3N2 ना केस फरी एक बार सामे आवा, लोगों ने सतर्क रहेवा माटे सरकारे अपील करी। फरीथी एक बार भावनगर में H3N2 केस में वधारो जोवा मळ्यो। वायरल इन्फेक्शन केस वत्ता अमदावाद नो आरोग्य तंत्र एलर्ट बन्यो अने अमदावाद ने सिविल हॉस्पिटल में तैयारी हाथ धरवामां आवी। बीजा मेडिकल कॉलेज में टेस्टिंग लैब शुरू करवामां आवी, जेमां इन्फ्लुएंजा H1N1 माटे टेस्टिंग शुरू करायुं। राज्य सरकारे विधानसभा गृह में राज्य में बेरोजगारी अंगे आंकड़ा रजू कर्या। 31 जिला में कुल 2,83,140 लोग बेरोजगार होवानो खुलासो, जेमां 2,70,922 शिक्षित बेरोजगारों, जयरे 12,219 अर्धशिक्षित बेरोजगारों। बेरोजगारी मुद्दे कांग्रेस नेता अमित चावड़ाए सरकार पर प्रहार करता कहूं कि सरकार रोजगार आपवानो निष्फळ गई छे, तो सामे पक्षे भाजपना नेता प्रशांत कुराटे तमाम पक्षोने फगावता कहूं राज्य में रोजगारी विनो दर वधी। राज्य में गटर में उतरवाना कारण 2 वर्ष में 11 कामदारों मौत थया होवानो विधानसभा में सरकारे जवाब रजू कर्यो। धारासभ्य इमरान खेड़ावालाए पूछेला सवाल में सरकारे जवाब रजू करता ए वातनो पण स्वीकार कर्यो कि 11 માંથી हजू 6 कामदारों परिवार ने सहाय नहीं चूकवाई। सरकारे सीप्लेन बंद करने निर्णय लीधो, ऑपरेशन और मेंटेनंस में तकलीफों पड़े और ऑपरेटर और ऑपरेटिंग कॉस्ट पण ऊंची, जेनाथी नाणाकीय कारणोसर सरकारे सीप्लेन सर्विस बंद करने निर्णय स्वीकार कर्यो। सीप्लेन मुद्दे कांग्रेस नेता अर्जुन मोढवड़िया सरकार पर आकरा प्रहार कर्या। अर्जुन मोढवड़िया कहूं कि हेडलाइन बनावा माटे भाजपे सीप्लेन की जाहरात करी, परंतु आज सीप्लेन चालू नहीं, मात्र राजकारण करवामां आवे छे। राज्य में हेलिकॉप्टर कनेक्टिविटी उभी करवामां आवशे। अमदावाद हांसोल में हेलिकॉप्टर कनेक्टिविटी स्थापाशे। મહેસાણાના ગુંજા સોમનાથમાં સુવિધા મળશે। દ્વારકા અંબાજી ગીર સાપુતારામાં સુવિધા ઉભી કરાશે। વિધાનસભા ગૃહમાં કોર્ટે મેરેજમાં માતા પિતાની સહીનો મુદ્દો ગુંજ્યો। કોર્ટે મેરેજમાં માતા પિતાની સહી ફરજિયાત બનાવવાની માંગણી કરવામાં આવી। ધારાસભ્ય ફતેહસિંહ ચૌહાણે રજૂઆત કરતા જણાવ્યું હતું કે જન્મ નોંધણી હોય તે જિલ્લામાં લગ્ન નોંધણી થવી જોઈએ। सामाजिक न्याय अधिकारिकता नियमों में ओछी चुकवणी मुद्दे अमित चावड़ा निवेदन। अमित चावड़ाए ST SC और OBC 8 निगमों की ओछी रकम फाड़वाई होवानो आक्षेप कर्यो। 82% वस्ती ने न्याय अपावामां निगम बनाव्या पण बजेट न आप्या होवानो आक्षेप। गुजरात हाईकोर्ट ने 5 नवा न्यायाधीश मळ्या, त्यारे शुक्रवारे आ तमाम 5 न्यायाधीश शपथ ग्रहण करशे। गुजरात हाईकोर्ट में 52 न्यायाधीशनी क्षमता सामे हाल कुल न्यायाधीशों की संख्या 29 थई। दुष्कर्म केस में सजा भोगी रहेलो लंपट आशाराम हवे हाईकोर्टना शरणे गयो। तेणे गांधीनगर सेशन्स कोर्टना चुकादाने हाईकोर्टमां पड़कार्यो अने सजा पर रोक लगावाना आशारामना वकीले हाईकोर्टमां अरजी करी आशारामनी वधु उमर अने नादुरस्त तबियतने कारणे सजा पर रोक लगावामां आवे तेवी मांग कराई। यात्राधाम चोटीला चामुंडा माताजीना मंदिरमां रोपवेना विवाद मुद्दे राजकारण। गुजरात हाईकोर्टना सुनावणी हाथ धरवामां आवी। आ मामले हाईकोर्टे सरकार पासे खुलासो मांग्यो। अरजीमां टेन्डर प्रक्रिया पर रोक लगावानी मांग करवामां आवी। पावागढ़ मंदिर में श्रीफल नहीं वधेरवाना निर्णयनो विवाद वकर्यो। आंतरराष्ट्रीय हिंदू परिषदना अग्रणीओ अने कार्यकरोए वडोदरा जिला कलेक्टर ने आवेदनपत्र आप्यु। सरकार अने मंदिर ट्रस्टना निर्णयो सामे वांधो उठावी वर्षोनी परंपरा जाळवी राखवा जणाव्यु। जूनागढ़ में नवी टीपी स्कीम लागू करवामां आवता खेडूतों में भारे नाराजगी। शहर विस्तार की आसपासना 5 गामों समावेश करवामां आव्यो। आ टीपी स्कीम में खेडूतों ने 40% जगह टीपी स्कीम में आवरी लेवामां आव्यो। गुजरात यूनिवर्सिटी द्वारा हजू सुधी आगामी वर्ष की प्रवेश प्रक्रिया शुरू न कराता NSUI द्वारा विरोध करवामां आव्यो अने धोरण 12 ने परीक्षा पूर्ण थया बाद तुरंत ज प्रवेश कार्यवाही करवानी मांग विद्यार्थी संगठनों करी।
दाहोद जिला अधिकारी शिक्षण अधिकारी दस हजार की लांच लेता झड़पी पड़ा। शिक्षक पास थी एनओसी में सही करने लांच मांगी थी। शिक्षण अधिकारी काजल दवे ईसीबी चकंजा में आया। दाहोद ईसीबी चकटका में लांच लेता रंग्या झड़पी पड़ा। बनासकांठा में पालनपुर चड़ोतर खाते डुप्लीकेट घी पर्दाफाश थो। अमूल घी डुप्लीकेट ब्रांड बनावता होवानी फरियाद थता अमूल अधिकारी द्वारा तपास हाथ धरवामां आवी। खेराली म्युनिसिपल हाईकोर्ट में धोरण 12 की परीक्षा दरमियान एक विद्यार्थी की तबियत लथड़ी। विद्यार्थी धोरण 12 की साइंस की परीक्षा आपी रह्यो हतो ते दरमियान अचानक तबियत लथड़ता सरसंचालक सुरेश पटेले तात्कालिक 108 ने जाण करी हती। खेड़ाना डाकोर टेम्पल कमिटी द्वारा दाताओं ने एक अपील करवामां आवी। मंदिर की ऑफिशियल वेबसाइट पर ज दान करवा माटे अपील करवामां आवी। ऑफिशियल सोशल मीडिया ना माध्यम नो पण नव दर्शन लोक व्यवहार बनावी लिए खोटी जगह दान न करवा माटे ट्रस्टे जणावी। जामनगर स्थित आयुर्वेद इंस्टिट्यूट खाते 4 दिवसीय आयुर्वेदिक स्वास्थ्य ने श्रीधान्य मेला आयोजन कर 18 मार्च थी 4 दिवस आ मेड़ो योजाशे। आयुर्वेद थकी लोक स्वास्थ्य उत्कर्ष ने वैश्विक प्रभावों थी लोग ने अवगत करावाना आशय थी आ मेला आयोजन कर। हवे आधार कार्ड की सेवाओं लोग वधु सरल बनशे। डिजिटल इंडिया मुवमेंट भागरूपे हवे रेलवे स्टेशन पर सेवा शुरू करवामां आवशे। लोग विनामूल्य नवो आधार कार्ड के आधार कार्ड अपडेट करावी शकशे। लंडन में आपेला भाषण मुद्दे राहुल गांधीए स्पष्टता करी। तेमणे कह्युं कि मारा भाषण में कहेवामां आवेली तमाम बाबतो लोको पासेथी ज सांभळेली। आ समग्र मामलो भटकावानो प्रयास करवामां आवी रह्यो छे। हकीकतमां केन्द्र सरकार अदाणी मुद्दे डरी गई छे। तेओ स्पष्टता करी के अदाणी साथे तेमना शुं संबंध छे। राहुल गांधीना केन्द्र सरकार पर प्रहार बाद भाजपना सांसद रविशंकर प्रसादे पलटवार कर्या। रविशंकर प्रसादे राहुल गांधी क्यां सुधी देशनी लोकशाही अने 140 करोड़ लोकोने गुमराह करता रहेशे। विदेशी धरती पर देश की लोकशाही और देश की जनता अपमान करवी जूनी आदत। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी गुरुवार संसदीय कार्यवाही में शामिल थवा पहुंचा। राहुल गांधी लंडन में आपेला निवेदन मुद्दे बात करी। तेमणे कह्युं लंडन में मैं देश विरोधी कोई निवेदन नहीं आपी। राहुल गांधी कह्युं जो संसद में मने मारी मध्यप्रदेश मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान राहुल गांधी पर निशान साध्यू। तेमणे कह्युं कि राहुल गांधी अपरिपक्व नेता तेमनी मानसिक उम्र 5 वर्ष थी पण ओछी। शिवराज सिंह कह्युं कि राहुल गांधी ने विदेश जईने आपणे देशनी टीका करी ते खूब निंदनीय छे। राहुलनी आ हरकत बाद तेओ भारतीय छे कि नहीं तेना पर पण शंका थाय छे। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशीए कह्युं कि राहुल गांधीए संसद में माफी मांगवी जोईए। देश राहुल गांधी ने माफी मांग करी रह्युं छे। तमाम सांसदो तेमनी माफी की मांग करी रह्या छे। कांग्रेसना राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे कह्युं कि जे मांग साथे गईकाले अमे विरोध प्रदर्शन कर्युं एज मांग आजे पण छे। अमे जेपीसी की मांग करी रह्या छे परंतु सरकार अमारी मांगणी स्वीकार नथी करी रही। दिल्ली में कांग्रेस कार्यकर्ताओं अदाणी विवाद सहित अनेक मुद्दाओं ने लेने विरोध प्रदर्शन कर्यु। कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं केन्द्र सरकार सामे विरोध प्रदर्शन कर्यु। जमीन बदले नौकरी आपवाना कौभांड में दिल्ली हाईकोर्टे तेजस्वी यादव ने मोटो झटको आप्यो। कोर्टे तेजस्वी यादव सीबीआई समन्स से रद्द करने अरजी ने रद्द करने इनकार कर्यो। तेजस्वी यादव 25 मार्च रोज सवेरे सीबीआई ऑफिस में हाजर होव पड़े। ईडीए तेलंगाणा मुख्यमंत्री दीकरी कविता सामे नव समन्स जाहिर कर्यु। ईडीए नवा समन्स में 20 मार्च पूछपरछ माटे कविता ने बोलाव्या छे। आज ईडी समक्ष कविता हाजर नहोता थया अने वकील पासे डॉक्यूमेंट मोकलावी दीधा।
कविताए सुप्रीम कोर्ट में अरजी करी है। कविता कहवु है कि नियम प्रमाण ईडी एक महिला की पूछपरछ में ऑफिस बुलावी शके नहीं, जो तमने पूछपरछ करनी हो तो घरे आपवुं जोईए। अरजी पर सुप्रीम कोर्टे 24 मार्चे सुनावणी करशे। लीकर कौभांड केस में जेल में बंद दिल्ली पूर्व नायब मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया विरुद्ध सीबीआई ए वधु एक केस कर्यो छे। आ केस दिल्ली सरकार ने फीडबेक यूनिट में भ्रष्टाचार मुद्दे छे। सीबीआई कहवु छे कि गैरकायदेसर फीडबेक यूनिट बनावी अने चलावानी सरकारनी तिजोरीने 36 लाख रूपयानी खोट थई। आ यूनिट पर विरोधी पार्टी नेता अधिकारी अने जुडिशियरी सभ्योनी जासूसीना आरोप। पीडीपीना प्रमुख महबूबा मुफ्तीए शिवलिंग पर जलाभिषेक करता विवाद में आया। मंगलवार पूंछना नवग्रह मंदिर पहुंचा था, जहां तेमने शिवलिंग पर जल चढ़ाव्यु हतु। अहीं मंदिर में बनेली यशपाल शर्मा की मूर्ति ने फूल चढ़ाया। भाजपे आरोप लगाया है कि महबूबा मुफ्तीए मंदिर में जवानों मात्र स्टंट कर्यो। भाजपे कहू महबूबा मुफ्तीए अमरनाथ धाम माटे जमीन आपवानो इनकार कर दीधो हतो। एनसी नेता फारूक अब्दुल्लाए जणाव्युं कि अमे तमाम एक मुद्दा पर सहमत छीए कि जम्मू काश्मीर में स्थिति सामान्य थई गई छे, तो पछी जम्मू काश्मीर में चूंटणी केम नथी योजवामां आवी रही। जम्मू काश्मीर में चूंटणी योजवानी मांग साथे कोंग्रेस नेताओनी साथे नेशनल कॉन्फरन्स अने पीडीपीना एक प्रतिनिधिमंडळे ईसीआई साथे मुलाकात करी। वडाप्रधान नरेन्द्र मोदीए वरिष्ठ मंत्रीओ साथे बैठक करी। पीयूष गोयल अने राजनाथ सिंह बैठक में हाजर। किरण रिजिजू अने प्रहलाद जोशीनी बैठक में हाजरी। अनुराग ठाकुर सहित मंत्रीओ साथे बैठक। कांग्रेस गुजरात कांग्रेस से मळशे नवा प्रभारी। कर्नाटक कांग्रेस बीके हरिप्रसाद अने राजस्थान कांग्रेस नेता मोहन प्रकाशो नाम रेस में। कार्यकारी प्रभारी डॉक्टर रघु शर्मा की कामगीरी थी हाईकमांड नाराज होवाथी गुजरात कांग्रेस ने नवा प्रभारी मिली शके छे। देश में फरी एक वक्त कोरोना केस में वधारो थता केन्द्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय एक्शन में आव्यु। स्वास्थ्य मंत्रालय 6 राज्यों ने पत्र लखीने राज्य में वधता कोरोना ने कंट्रोल करने आदेश आप्या। देश में कोरोना वधता केस से खतरो। दुनिया में सौथी वधारे 48 केस भारत में नोंधाया। कोरोना में उछाला बाद XBB.1.16 वेरियंट जवाबदार। महाराष्ट्र गुजरात में सब वेरियंट्स में सौथी वधु केस। भारत बाद ब्रुनेई में 22 और अमेरिका में 15 केस। नवा वेरियंट सिंगापुर में 14 केस नोंधाया। देश में इन्फ्लुएंजा H3N2 वायरस वधतो खतरो। देश में अत्यार सुधी में H3N2 9 लोकोना मौत। सौथी वधु 58 केस महाराष्ट्र में नोंधाया। छेल्ला 24 कलाक में नवा 4 केस सामे आव्या। महाराष्ट्र में स्वाइन फ्लू और H3N2 कुल 325 केस। अरुणाचल प्रदेश में आर्मी चीता हेलिकॉप्टर क्रैश थयुं। अरुणाचल प्रदेश बॉमडीला नजीक थी चीता हेलिकॉप्टरे उड़ान भरी और थोड़ा समय बाद हेलिकॉप्टर संपर्क तूट्यो। पश्चिम मंडला पास हेलिकॉप्टर क्रैश थयुं। आ दुर्घटना में हेलिकॉप्टर में सवार बन्ने पायलट शहीद थया। राहुल गांधी निवेदन पर माफी ने लईने लोकसभा और राज्यसभा में हुबाड़ो। बन्ने गृह आवतीकाल सुधी स्थगित कराई। सरकार और विपक्ष बन्ने सांसदों नारेबाजी करी। महाराष्ट्र में डूंगी भाव मे खेडों की लड़त। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी नेतृत्व में मासिक नासिक थी मुंबई की आजाद मैदान सुधीनी पदयात्रा। 10,000 खेडों 203 किलोमीटर की यात्रा। डूंगी में एमएसपी की मांग। खेडूत 20 मार्च मुंबई पहुंची विरोध प्रदर्शन करते। UIDAI ने 14 जून सुधी मै आधार पोर्टल पर जई विनामूल्य आधार कार्ड में अपडेट करने की जाहरात करी। 10 वर्ष जूना कार्ड हो तो अपडेट फरजियात। महाराष्ट्र नायब मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पत्नी अमृता फडणवीसे मुंबई में एक महिला डिजाइनर सामे पुलिस फरियाद नोंधावी। अमृता आरोप है कि महिला पिता सामे नोंधायेली फरियाद ने रफे दफे करवा माटे 1 करोड़ रुपया ने रिश्वत आपवानो प्रयास कर्यो। अयोध्या में राम मंदिर 70% काम पूर्ण थयुं। आगामी वर्षे मंदिर में भगवान राम की मूर्ति स्थापाशे। जान्युआरी 2024 में श्रीराम की मूर्ति स्थापन थशे। श्रद्धालुओं जान्युआरी थी ज मंदिर में करी शकशे दर्शन।
अमेरिका कैलिफोर्निया में जाता पंजाबी अभिनेता अमल धानीवाल पर एक व्यक्ति कुल्हाड़ी थी हमला कर्यो। आ हमला में अमन गंभीर रीते इजाग्रस्त थयो अने तेने हॉस्पिटल में सारवार माटे दाखल करवामां आव्यो। पुलिसे हमलाखोर की धरपकड़ करी। भारत में आगामी अमेरिका में राजदूत गार्सेटी हशे। अमेरिका ने सीनेटे आपी मंजूरी। सीनेटे लॉस एंजलिस भूतपूर्व मेयर अरिक गार्सेटी ने भारत राजदूत तरीके पुष्टि करी। राजद्वारी पद बे वर्ष सुधी वधु खाली हतुं। યુએસએનએલ ભારતીય મૂળના રવિ ચૌધરીને વાયુસેનાના સહાયક સચિવ તરીકે સમર્થન આપ્યું। ચૌધરીએ અગાઉ યુએચ ડિફાઇન્ટ ઓફ ટ્રાન્સપોર્ટમાં વરિષ્ઠ એક્ઝિક્યુટિવ તરીકે સેવાઓ આપી છે। નેપાળના વડાપ્રધાનનું સત્તાવાર ટ્વિટર એકાઉન્ટ હેકર્સે નેપાળના વડાપ્રધાન પુષ્પકમલ દહલનું પ્રચંડનું ટ્વિટર એકાઉન્ટ હેક કર્યું અને ડિજિટલ કરન્સીના પ્રચારને લગતી ટ્વીટ પોસ્ટ કરી। ऑस्ट्रेलिया में भारतीय मूल एक व्यक्ति 39 केस आरोपी बनाव्यो। जेमा 13 दुष्कर्म केस है। 13 मांथी 5 कोरियन छोकरियों ने फरियाद नोंधावी। आ भारतीय युवक नौकरी आपवानी लालच आपी छोकरियों साथे दुष्कर्म आचरतो। भारतीय रिजर्व बैंक ना गवर्नर शक्तिकांत दासे इंटरनेशनल इकोनॉमिक रिसर्च जनरल सेंट्रल बैंकिंगे 2023 માટે ગવર્નર ઓફ ધ યરનો એવોર્ડ એનાયત કર્યો। કપરી પરિસ્થિતિમાં પરસ્થિર લીડરશીપ માટે સતીદાસને આ એવોર્ડ એનાયત કરાયો। આઈવીઆર લિટેરિયલ લેન્સકાર્ટે 500 મિલિયન ડોલર ભેગા કરવા માટે અબુધાબીના ઇન્વેસ્ટમેન્ટ ઓથોરિટી સાથે એગ્રીમેન્ટ કર્યા। એગ્રીમેન્ટની કંપનીએ સોશિયલ મીડિયા પર જાહેરાત કરી। લેન્સકાર્ટે 4.5 મિલિયન ડોલરના વેલ્યુએશન પર આ ફંડ રેઝ કરી। ભારત અને ઓસ્ટ્રેલિયા વચ્ચે વન ડે સિરીઝની 17મી માર્ચથી શરૂઆત થઈ રહી છે। આ સિરીઝ એટલા માટે ખૂબ મહત્વની છે કેમ કે આવનારા વર્ષે વર્લ્ડ કપ યોજવાનો છે, એટલે બંને ટીમોની તૈયારી કેવી છે તે જાણવાનો મોકો મળશે। આઈપીએલની શરૂઆત પહેલા જ આરસીબીને ફટકો। ઇંગ્લેન્ડના વિલ જેક્સ ઇજાના કારણે આઈપીએલ 2023માંથી બહાર। આરસીબીએ 3.20 કરોડમાં ટીમમાં સામેલ કર્યો હતો। આરસીબીએ વિજ જેક્સ સ્થાને માઇકલ બ્રેઝવેલને સમાવેશ કરી શકે છે। અભિનેત્રી સ્વરા ભાસ્કર હવે હિન્દુ રીતિરિવાજ પ્રમાણે લગ્ન કર્યા। સ્વરા ભાસ્કરનું પ્રી વેડિંગ કેટલીક તસવીરો સોશિયલ મીડિયા પર આવી, જેમાં સ્વરા અને પતિ ફહાદ એકબીજાને હલ્દી લગાડતા જોવા મળ્યા। ડ્રામા ક્વીન રાખી સાવંત પોતાના પતિ આદિલ ખાન દુરાની મળીને નરમ પડી। હવે રાખી સાવંત ઈચ્છી રહી છે કે તેના પતિ આદિલને કોર્ટમાંથી જામીન મળે।